हेलो गाइस, हाउ आर यू। ये मेरी फर्स्ट वीडियो है जिसमें मैंने आपको अपना फेस दिखाया है और आपने मेरी पहले ड्राइंग्स के शॉट्स और बोट रग्बी स्पीकर एंड i7s TWS की अनबॉक्सिंग वीडियो तो देखी होगी। तो आज हम अनबॉक्स करेंगे बोट 402 airdopes। इसके व्यूज़ काफ़ी अच्छे हैं, तो चलिए अब इसको खोल कर देखते हैं। अब मैं इसकी रैपिंग उतार रहा हूँ। ये देखिए, ये मैं इसकी रैपिंग उतार रहा हूँ। ये देखिए, ये मैंने इसकी रैपिंग उतार ली और देखने में अच्छे लग रहे हैं। अब हम इसको पूरा खोलते हैं। चलिए, ये देखिए, अब हम इसकी टेप उतारते हैं। ये और ये अब हम इसको बाहर निकालते हैं। ये मैंने ब्लैक कलर के मंगवाए हैं। ये देखिए, इसका ये थोड़ा टाइट है। मैं इसकी दूसरी साइड भी खोलता हूँ। ये देखिए, इसमें पहले फीचर्स देख लेते हैं क्या क्या है। इसमें IWP टेक्नोलॉजी है और इसमें टच कंट्रोल्स हैं, टच सेंसर है इसमें। और ये बहुत ही बोट के सबसे कमाल के एयरडॉप्स हैं, इसलिए मैंने यही वाले मंगवाए हैं। ये देखिए, वाओ, सो कूल। ये देखिए, काफ़ी अच्छे हैं। ये देखिए, ये हैं हमारे पॉड्स। वाओ, काफ़ी बड़े हैं। ये देखिए, इसके पीछे ऑन करने पर लाइट जगती है चार्जिंग के लिए। बहुत बढ़िया लग रहे हैं, बड़े हैं साइज़ में। ये हमारे पॉड्स और ये इसके साथ एक ये डाटा केबल है। ये देखिए, वाओ, एक्स्ट्रा सारा कुछ इसके साथ। ये देखिए, ये एक इसके साथ स्मॉल डाटा केबल है और इसका आपको इसके अंदर ये देखने को मिल जाएगा। ये एक इसकी इंस्ट्रक्शन बुक आपको देखने को मिल जाएगी। आपको ये देखिए, ये मिल जाएगा। ये देखिए, ये इसकी दूसरी इंस्ट्रक्शन बुक का है। ये देखिए, इसकी फेसलिफ्ट चेन्नई सुपर किंग्स। और चलिए, अब मैं आपको इसका टेस्ट करके बताता हूँ ये कैसे हैं। ये देखिए, इसको बाहर निकालते हैं। वाओ, अच्छे हैं। ये देखिए, काफ़ी अच्छे हैं। टच सेंसर है इसके अंदर। ये देखिए, चलिए अब मैं आपको ये टेस्ट करके बताता हूँ ये कैसे हैं। ये देखिए, काफ़ी अच्छे हैं। ये देखिए, ये हैं हमारे पॉड्स। वाओ, काफ़ी बड़े हैं। ये देखिए, इसके पीछे ऑन करने पर लाइट जगती है चार्जिंग के लिए। बहुत बढ़िया लग रहे हैं, बड़े हैं साइज़ में। ये हमारे पॉड्स और ये इसके साथ एक ये डाटा केबल है। ये देखिए,
वाह, एक्स्ट्रा सारा कुछ इसके साथ। ये देखिए, ये एक इसके साथ स्मॉल डाटा केबल है और इसका आपको इसके अंदर ये देखने को मिल जाएगा, ये एक इसकी इंस्ट्रक्शन बुक आपको देखने को मिल जाएगी। आपको ये देखिए, ये मिल जाएगा, ये देखिए, ये इसकी दूसरी इंस्ट्रक्शन बुक का है। ये देखिए इसकी फेसलिफ्ट चेन्नई सुपर किंग्स। और चलिए अब मैं आपको इसका टेस्ट करके बताता हूँ ये कैसे हैं। ये देखिए, इसको बाहर निकालते हैं। वाह, अच्छे हैं। ये देखिए, काफ़ी अच्छे हैं। टच सेंसर है इसके अंदर, ये देखिए। चलिए अब मैं आपको ये टेस्ट करके बताता हूँ ये कैसे है। यस, सो गाइस, मैंने अपने पॉड्स का वॉइस टेस्ट किया है। इसका बास बहुत बढ़िया है। ब्लूटूथ वर्जन इसका 5.0 है। ओके गूगल है इसमें, हे सिरी है। इसका माइक भी काफ़ी स्मूथ चलता है। कॉलिंग भी इसकी अच्छी है। मैं आपके लिए यही पॉड्स रेकमेंड करूँगा। आपको अगर पॉड्स यूज़ करना अच्छा लगता है, बोट के सबसे बढ़िया पॉड्स हैं ये वाले और बहुत काफ़ी फैंटास्टिक हैं। सो इफ़ यू लाइक माई वीडियो, लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माई चैनल। थैंक यू।